So hey guys, what if I tell you that Tumjang Trekking and Camping is only just ₹1400? क्या आपको यकीन नहीं है? चल झूठ। चलो पहाड़ के साथ, चलो ऐसी जगह जहाँ हर सांस नेचर के साथ जीती है। Welcome to Tumjang Trek and Camp Experience, hidden in the deep heart of the Mahasau Haflong. यहाँ ना कोई क्राउड है ना पोल्यूशन, सिर्फ फ्रेश माउंटेन एयर, सनसेट, सनराइज, क्लाउड एंड हरी भरी पहाड़। ट्रैक करो माउंट सिकाल पीक तक, दैट इज द तुमजांग ट्रैक, और स्टे करो वहाँ के लोकल विलेजेस पर जो आपको जिंदगी भर याद रहेगा। सिर्फ 1400 में 1 नाइट 2 डेज का फुल एडवेंचर पैकेज, और अगर चाहो तो 3 डेज 2 नाइट विद वाटरफॉल एक्सपीरियंस सिर्फ 2600 में, या फिर आप प्रॉपर होम स्टे में रह सकते हो फॉर ओनली जस्ट 2800। पैकेज में आपको मिलेगा ट्रेक गाइड, ऑथेंटिक कुकी फूड, बॉनफायर एंड म्यूजिक, कैंपिंग स्टे, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट और चाय, रजिस्ट्रेशन एंड फर्स्ट एड सपोर्ट के साथ। इमेजिन करो एक रात सितारों के नीचे गिटार की धुन के साथ और दोस्तों के बीच हंसी मजाक, सुबह उठते ही पहाड़ों के बीच से सनराइज और एक कप गरम चाय। वाह क्या बात है। ये सिर्फ एक ट्रिप नहीं है, ये एक लाइफ टाइम एक्सपीरियंस है, डायरेक्टली लोकल गाइड्स के साथ। और सुनो, अगर तुम्हें मार्केट में कोई पैकेज इससे कम दाम में मिलता है तो चलो पहाड़ पूरा पैसा आपको रिफंड करेगा, क्योंकि उनका एक प्रॉमिस है, बेस्ट एक्सपीरियंस विद बेस्ट प्राइस। तो दोस्तों, नेचर के साथ एक यादगार ब्रेक चाहिए? पैक योर बैग्स, ग्रैब योर फ्रेंड्स और चलो तुमजांग। For more details, follow their Instagram handle चलो पहाड़ और बुक करो अपना एडवेंचर आज ही। मैं तो जा रहा हूँ, आप भी चलिए मेरे साथ। लेट्स गो।